मनावर क्षेत्र में बारिश का दौर चलने से पुल पुलियों के साथ ही अन्य मार्गों से गुजरने वाली नदी नाले भी उफान पर चल रहे हैं। जोराबाद डैम के 4 गेट खोलने से पुल पुलिया वाले मार्गों से स्कूली बच्चों के साथ ही यात्री वाहन व अन्य लोगों को आवागमन अवरुद्ध हो गया। मनावर गंधवानी क्षेत्र की करीब 15,000 हेक्टेयर कृषि भूमि को सिंचित करने वाला मान डैम भी पूर्ण रूप से भर चुका है। क्षेत्र में लगातार बारिश के चलते करीब 3 बार डैम के गेट खोलकर पानी निकाला जा रहा है। सोमवार को भी मान डैम के ऊपरी क्षेत्र तिल्ला व अन्य ग्रामीण इलाकों में भारी बारिश के चलते मंगलवार को डैम के 4 गेट खोल दिए गए हैं। नगर में मान नदी का छोटा पुलिया भी इस वर्ष बारिश के दौरान पहली बार उफनती नदी के बीच जलमग्न हो गया। नर्मदा विकास घाटी मान डैम के कार्यपालन यंत्री आलोक चौबे ने बताया कि इस समय डैम के ऊपरी सतह के पहाड़ी क्षेत्रों में भारी बारिश हो रही है, जिससे डैम में तेजी से पानी बढ़ने पर 4 गेट खोले गए हैं। मनावर से कैलाश मुकाती VIP की रिपोर्ट।